भाई लोगों आज हम करने वाले हैं अपने बिग आरसी ट्रैक्टर का गियरबॉक्स पे वेल्डिंग। तो पिछली वीडियो में गाइस आपने देखा था भाई वेल्डिंग करते हुए लाइट भाग गई थी, तो भाई वेल्डिंग का काम रुक गया था। चलिए भाई आज वेल्डिंग करते हैं। तो वेल्डिंग तो मैंने कर दिया है, लेकिन भाई नुकसान हो गया। नुकसान भाई ये 4 बेरिंग मैंने वेल्डिंग करा था, तो ये भाई पिघल गए। मेरे पास इस साइज के भाई कोई बेरिंग नहीं था, तो मैंने एक बड़ा बेरिंग वेल्डिंग कर दिया, लेकिन भाई वो भी जाम हो गया। तो भाई लोगों मैंने छोटी छोटी चीज में वेल्डिंग किया है, लेकिन भाई मजा नहीं आया बिल्कुल भी, क्योंकि भाई आज ज्यादातर भाई नुकसान ही हुआ है और समय भी बर्बाद हो गया पूरा का पूरा। तो चलिए भाई आज मैं आपको इंजन स्टार्ट करके दिखा देता हूँ। तो क्या नाचो है?